अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी भिंडी। प्याज़ों वाली भिंडी बनाने का तरीका बताऊंगी कि मैं अपने घर में प्याज़ों वाली भिंडी कैसे बनाती हूँ। बहुत मज़े की बनती है और आसान सी रेसिपी है, झटपट बनने वाली रेसिपी है। चलें फिर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे आप सामने देख रहे हैं प्याज कटिंग हुए हुए बारीक, बिल्कुल बारीक प्याज कटिंग हुए हैं, ठीक है। आधा किलो प्याज है, 1 किलो भिंडी है, 3 टमाटर है, अदरक कटा हुआ है, 1 इंच का टुकड़ा बारीक कटिंग कर लीजिएगा आप लंबाई में, और लहसुन है 7 से 8 जवे। लाल मिर्चों का पाउडर 1 टेबल स्पून, हल्दी 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून। होममेड मसाला मैंने लिए हैं 1 टेबल स्पून। होममेड मसाला ये मैंने अपने घर में खुद बनाए हैं, खुद की रेसिपी है ये। मैं सब्ज़ी, दाल, चावल, बिरयानी, पुलाव हर खाने में इस्तेमाल करती हूँ। इससे खाने में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत मज़े का खाना लगता है, ठीक है ना। अगर आपको मेरे होममेड मसाले की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको स्पेशल होममेड मसाले की रेसिपी शेयर करूँगी। अगर शेयर ना कर सकी तो फिर मैं कमेंट्स में ज़रूर रेसिपी आपको बता दूँगी कि मैंने किस तरह होममेड मसाला तैयार करके और घर में इस्तेमाल करती हूँ हर रेसिपी में, ठीक है। अब आप सब तमाम व्यूवर्स ये सोचें कि मैं अपनी तमाम चीज़ें स्क्रीन पे दिखा रही हूँ लेकिन फिंगर से बता नहीं रही हूँ, हाथ से, ठीक है। दरअसल मैंने एक हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ है, अपने दोनों हाथों में मैंने मोबाइल पकड़ के ना मैं आपको दिखा रही हूँ स्क्रीन पे ना, क्योंकि मैंने दराज से ना मोबाइल वाला स्टैंड मंगवाया है। एक तो छोटा है, दूसरा मंगवाया है, दोबारा मैंने ऑर्डर किया, वो टूटा हुआ है। जो मेरे पास पहले स्टैंड था ना मोबाइल का, वो दरअसल तोड़ दिया था बच्चों से टूट चुका था, नीचे गिर के टूट गया था, ठीक है। अब एक हाथ में मैंने मोबाइल पकड़ा है, दूसरे हाथ से मैं अपनी रेसिपी आप सब तमाम व्यूवर्स को बता रही हूँ। थोड़ी सी आपको मेरा मोबाइल हिलता हुआ भी नज़र आ रहा होगा। पतीली के अंदर 1 कप मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है और प्याज डाल दिया, ठीक है। प्याज डाल के आपने 3 से 4 मिनट प्याज़ों को हल्का सा आपने फ्राई करना है। मैंने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना प्याज़ों को, बस हल्का सा, बस कलर चेंज हो जाए, थोड़े से प्याज सॉफ्ट हो जाएँ, ठीक है। जब 3 से 4 मिनट हो जाएँ, प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ, तो फिर आप इसके अंदर लहसुन अदरक लंबाई में कटिंग करके डाल दीजिएगा। अदरक का टुकड़ा मैंने 1 इंच का लिया और लहसुन 7 से 8 जवे लिए, बारीक कटिंग करके लंबाई में डाल दिए। 2 से मिनट लहसुन अदरक डालने के बाद इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। अब आपने प्याज़ों का जो ऑयल है ना, 2 से 3 स्पून आपने कुकिंग ऑयल लेना है इसी प्याज़ों में से, ठीक है ना, और कढ़ाई में डाल देना है। कढ़ाई में डालने के बाद फिर आपने थोड़ा सा ऑयल गरम करना है, जो हमने प्याज़ों में से लिया है ना 2 से 3 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल, इसको आपने गरम करना है ताकि जो प्याज़ों का पानी है ना वो ड्राई हो जाए। जो हमने भिंडी धोकर उसको ड्राई करके कटिंग की है ना, वो आपने इसके अंदर ऐड कर देनी है, ठीक है। भिंडी को पहले मैंने भिंडी को धोई अच्छी तरह, धोने के बाद इसको ड्राई किया ताकि पानी इसके अंदर थोड़ा सा भी ना हो। अगर थोड़ा सा भी पानी होता है ना, फिर भिंडी जो होती है ना वो लेस छोड़ देती है। ड्राई करने के बाद भी कटिंग करके फिर आपने भिंडी को फ्राई करना है। 3 से 4 मिनट आपने भिंडी को फ्राई करना है। थोड़ी हाई फ्लेम पे फ्राई करना है, लो फ्लेम पे नहीं। अगर लो फ्लेम पे किया ना तो भिंडी फिर सॉफ्ट हो जाएगी और फिर थोड़ा सी हलवा टाइप बन जाती है भिंडी ना। आपने हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करना है भिंडी को। अब यहाँ पे प्याज़ों के अंदर तमाम मसाले मैं डाल रही हूँ। लाल मिर्च आप देख रही हैं 1 टेबल स्पून, होममेड मसाला 1 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून, हल्दी पाउडर 1 टेबल स्पून और धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून। आपको पहले प्लेट में लाल मिर्चें नज़र नहीं आ रही होंगी क्योंकि मैं डालना भूल गई थी, फिर बाद में मैंने प्लेट में लाल मिर्चें डाली हैं, लेकिन मैंने पूरी रेसिपी आप सब तमाम व्यूअर्स से शेयर कर दी, ठीक है। तमाम मसाले प्याज़ों में डालकर तो 2 से 3 मिनट आप उसको भूनेंगे मसालों को। फिर टमाटर 3 डाल दीजिएगा कटिंग करके। टमाटर डालने के बाद फिर आप थोड़ा सा 1 सेकंड के लिए उसको मिक्स करके ना तमाम भिंडी ना आप इसके अंदर डाल दीजिएगा। भिंडी डालने के बाद फिर आपने तमाम भिंडी को ना मसालों में मिक्स करना है अच्छी तरह से, ठीक है। जब मिक्स हो जाए ना फिर आपने इसको दम पे रखना है 4 से 5 मिनट के लिए ना, मीडियम टू लो फ्लेम पे। उसको आप दाना चेक कर लीजिएगा, जब गल जाए तो आप चूल्हा बंद कर दीजिएगा, ठीक है। मेरी रेसिपी 4 से 5 मिनट की है। अगर आपको पसंद आ रही है मेरी रेसिपी तो आप मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। हाँ, अगर पसंद नहीं आ रही तो आप फिर अनसब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, कोई मसला नहीं है मुझे, क्योंकि लाइक सब्सक्राइब और शेयर करने से हौसला अफजाई मिलती है और इंसान खुश हो जाता है। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, इतनी इंसान मेहनत करता है, पकाने में इतनी मेहनत नहीं करता,
लेकिन दरअसल ज़्यादा मेहनत ना वीडियो को एडिटिंग करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, क्योंकि इंसान सारा दिन का थका हारा जब रात को बेड पे बैठते हैं लेटते हैं तो फिर वीडियो को एडिटिंग करते करते 1 से 2 घंटे गुजर जाते हैं। कोई भी सवाल हो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकती हैं। अपनी दुआ में आप मुझे याद रखिएगा और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।